दोस्तों कई लोग ऐसे होंगे जिनकी जो हड्डियां हैं वो चटकती रहती है, यानी कट कट की आवाज आती है। जब भी आप उठते हैं बैठते हैं तो हाथों और पैरों की जो हड्डियां होती है उसमें कट कट की आवाज आती है। तो क्या ये आवाज आना किसी बीमारी का कोई लक्षण तो नहीं है, या एक नॉर्मल प्रक्रिया है जिसके कारण ये होता है? तो इस बारे में इस वीडियो में हम डिटेल से बात करेंगे, क्या ये कोई बीमारी है या एक नॉर्मल प्रक्रिया है। तो इस वीडियो में आगे बढ़े उससे मैं पहले चाहूंगा अगर वीडियो अच्छा लगे तो लाइक जरूर करें, साथ ही साथ अगर नए हैं तो सब्सक्राइब करना बिल्कुल न भूलें। तो दोस्तों चलते हैं, शुरू करते हैं। दोस्तों कई लोग हैं, कभी बच्चों को भी ये प्रॉब्लम होती है, बड़ों को भी होती है और बूढ़ों को भी समस्या होनी शुरू हो जाती है कि जब वो उठते हैं तो घुटने से कट कट की आवाज आनी शुरू हो जाती है, हाथों के जोड़ में कट कट की आवाज आनी शुरू हो जाती है। तो क्या है ये समस्या जिसके कारण ये दिक्कत आनी शुरू हो जाती है? दोस्तों अगर ये समस्या यंग एज को यानी बच्चे को हो तो अगर उसमें कोई दर्द न हो तो यह एक कोई समस्या नहीं माना जाता, क्योंकि जब हम ये हमारे जो ज्वाइंट होते हैं उसमें एयर्स का बबल होता है, एयर का, उसकी वजह से कटकट की आवाज आती है, जिससे कि हम अपने हाथों पैर को मूवमेंट करते हैं तो वो जो बबल्स है वो फटते हैं, तो उसमें उसकी वजह से आवाज आती है। लेकिन ये समस्या अगर ज्यादा दिनों तक रहती है तो आपको इसके बारे में आपको सोचना चाहिए और किसी डॉक्टर से इसके बारे में आपको जरूर सलाह लेनी चाहिए। अब बात करते हैं कि अगर 40 के बाद यानी 40 प्लस के बाद अगर ये समस्या आती है तो आपको क्या करनी चाहिए। तो दोस्तों सबसे पहले मैं आपको बता दूं, 40 प्लस के बाद यानी कि 40 साल की उम्र के बाद लोगों को कैल्शियम की कमी जो होनी शुरू हो जाती है, जिसके कारण उनको सबसे बड़ी समस्या होती है कि हाथ पैरों में दर्द शुरू होने लगता है, ज्वाइंट से कटकट की आवाज शुरू होने लगती है। जब वो चलते हैं उठते हैं तो भी उनके ज्वाइंट में दर्द होता है, यानी कि कैल्शियम की कमी के कारण भी जो है ये दिक्कत आनी शुरू हो जाती है। तो अगर आपकी उम्र 40 से अधिक है तो अगर कटकट की आवाज आती है, दर्द होता है, उठने बैठने में दिक्कत होती है, तो इस चीज को आप गंभीरता से आपको लेनी चाहिए और इसके बारे में किसी डॉक्टर से सलाह लेनी चाहिए। नहीं तो आप इसके लिए कुछ नॉर्मल उपाय भी कर सकते हैं, जैसे कैल्शियम की गोली आती है, एक कैल्शियम का पाउच आता है कैल्सिरॉल सल्फेट जैसा देख पा रहे हैं, ये इस्तेमाल कर सकते हैं हफ्ते में एक बार। नहीं तो एक कैप्सूल आती है आपको कैल्शियम D360K के नाम से आती है, जो भी एक कैप्सूल आपको हफ्ते में लेना होता है। तो इस तरीके की कैप्सूल आपको कंटिन्यू 1-2 महीना खाना चाहिए, तो आपको ये जो समस्या है आपको जड़ से ठीक हो सकती है। तो दोस्तों ये वीडियो कैसा लगा कमेंट में जरूर लिखें, साथ ही साथ अगर नए हैं तो सब्सक्राइब जरूर करें। तो आपने वीडियो देखा इसके लिए धन्यवाद, थैंक यू वेरी मच दोस्तों।